just make way and allow the ladies to sit in. There's a lot of space here on the stairs and different places you can. You can sit anywhere, okay? तो आप जगह बना के जो महिलाएं हैं उनको जगह दीजिए. Isaiah chapter 6. यशया का छठवां अध्याय. And we will read verses 1 to 7. 1-7 तक. And then 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16. पहला पत्रस का पहला अध्याय और 13-16 तक. And while I'm preaching. जब मैं संदेश दे रहा हूँगा. We will talk about the holiness of God. तो हम परमेश्वर की पवित्रता के बारे में बातें करेंगे. And I just want, like, you know, please pay attention to this message. और संदेश के समय आप ध्यान देंगे. We will cover a very important aspect of God's life, attribute of God. और परमेश्वर की एक बहुत ही विशेषता जो है, उसको उसके बारे में हम बातें करेंगे. And we also want to welcome the new family that's here today. और हम जो नए परिवार यहाँ आए हैं उनका स्वागत करते हैं. एक मिनट के लिए खड़े हो जाएंगे जरा, हम तो आपको स्वागत करना चाहेंगे. So let's give them a big hand. तालियां बजाएं. इनके बेटे का नाम अमन है. अमन इज राइट देयर. ओके. एंड डॉक्टर्स से दैट ही कैन नॉट बी क्योर्ड. डॉक्टर्स कहते हैं कि वो चंगा नहीं हो सकता है. इफ ही सिट्स डाउन ही कैन नॉट स्टैंड. अगर वो बैठता है तो वो खड़ा नहीं हो सकता है. एंड व्हेन ही इज स्टैंडिंग एंड वॉकिंग ही लूजेस बैलेंस एंड ही फॉल्स. और जब वो खड़ा होकर चलने लगता है तो उसका बैलेंस खो जाता है और वो गिर जाता है. सही है. सो द फैमिली इज रिक्वेस्टेड फॉर प्रेयर. तो परिवार ने प्रार्थना रिक्वेस्ट की है कि हम उनके लिए प्रार्थना करें. एट द एंड ऑफ सर्विस वी विल प्रे फॉर अमन, राइट? तो आज सर्विस के बाद में हम उनके लिए प्रार्थना करेंगे. स्वीट लिटिल बॉय इज इन राइट देयर, सो वी विल प्रे फॉर हिम, गॉड विल हील हिम. प्यारा लड़का है तो परमेश्वर उसे चंगा करेगा, हम उसके लिए प्रार्थना करेंगे. डॉक्टर सेज नो. जब डॉक्टर कहते हैं नहीं, गॉड सेज यस, तो परमेश्वर करता है हाँ. ओके, सो अब बैठ सकते हैं. थैंक यू, आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया. आ जाओ आ जाओ. The family that is in Santa Cruz West. और ये परिवार है सांता क्रूज वेस्ट. So, it's a good problem for her. अच्छी तकलीफ. Okay, so let's stand. खड़े हो जाएं. और we'll read Isaiah chapter 6. यशया का छठा अध्याय पढ़ेंगे. Okay, so I'll read it in English and you can read it in Hindi. मैं अंग्रेजी में पढ़ूंगा और आप अपने बाइबल में हिंदी में पढ़िए. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Above it stood a seraphim, each had six wings. With two he covered his face, with two he covered his feet, and with the other two he flew. And he cried out to another, saying, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. And the posts of the door were shaken by the voice of him who cried out. And the house was filled with smoke. So I said, Woe is me, I am undone, because I am a man of unclean lips. And I dwell in the midst of the people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Then one of the seraphims flew to me, having in his hand a live coal, which he had taken with the tongs from the altar, and he touched my mouth with it, and said, Lo, this has touched your lips, your iniquity is taken away, and your sin is purged. Then 1 Peter chapter 1, पहला पत्रस का पहला अध्याय, verses 13 to 17. 13-16. Therefore, gird up the loins of your mind, be sober, rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ. As obedient children, not conforming yourselves to the former lust, as in your ignorance. And these are the two key verses that I want you to remember. ये दोनों बहुत ही महत्वपूर्ण आयत है जिसको मैं चाहता हूँ आप याद करें. Verse 15 and 16. 15-16 आयत. पर जैसा तुम्हारा बुलाने वाला पवित्र है, वैसे ही तुम भी अपने सारे चाल चलन में पवित्र बनो, क्योंकि लिखा है कि पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूँ. Right? He who has called you to
तुम्हारा बुलाने वाला जीसस क्राइस्ट इज होली, पवित्र है वो. सो यू ऑल्सो बी होली इन ऑल योर कॉन्डक्ट, नॉट इन सम एरियाज ऑफ योर लाइफ बट इन ऑल योर कॉन्डक्ट. इसलिए आप भी पवित्र बने अपने जीवन के हर पहलू में, हर चाल चलन में. Because it is written. क्योंकि लिखा हुआ है. Where do you remember when it says the verse, it is written, what comes to your mind? What comes to your mind when it says it is written? जब ये लिखा पढ़ते हैं कि लिखा है, तो आपके दिमाग में कौन सी बात आती है? Remember? याद करें. It is written. लिखा है. That it is written first for the devil. ये लिखा हुआ है शैतान के लिए. It is written. You shall not tempt the Lord your God. Correct? ये लिखा है कि तुम अपने परमेश्वर की परीक्षा. This is for us. ये हमारे लिए. It is written. ये लिखा हुआ है. He is holy. Be holy, for I am holy. क्योंकि लिखा है पवित्र बनो, क्योंकि मैं पवित्र हूँ. And if you call on the Father, अगर आप without partiality judges according to each other's work, conduct yourselves throughout the time of your stay here in fear. What's the word in the last word? भय से बिताओ. It's the word is reverence. Not scared, but reverence. You're in awe of God, like Isaiah 6. That's what he's trying to say here. So Father, we want to thank you this evening. परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद करते हैं आज की शाम को. As we think about your holiness, God, हम आपकी पवित्रता के बारे सोचते हैं. We ask you. हम आपसे मांगते हैं. You will speak to us, God. आप हमसे बातें करेंगे. On this very crucial aspect of our life. ये बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू है हमारे understanding. क्योंकि हम समझ सकें. Of who you are. कि आप कौन हैं. And what you do. और आप क्या करते हैं. But more than that. और इससे भी ज़्यादा. What is your holiness mean? आपकी पवित्रता का मतलब क्या है? Thank you. हम आपको धन्यवाद देते हैं for this evening. इस शाम के लिए. And we give this time into your hands. और इस समय को हम आपके हाथों में सौंपते हैं. In Jesus name. प्रभु यीशु के नाम से. Amen. Amen. Okay, you could be seated. आप बैठ जाएं. Last week we spoke upon the sovereignty of God. पिछले सप्ताह हमने परमेश्वर की सर्वश्रेष्ठता के बारे में बातें की थी. Sovereign. सर्वश्रेष्ठता. And what does that sovereignty mean? और इसका मतलब क्या है? It's a perfection. ये बिल्कुल पूर्णता है. It is the right of God. ये परमेश्वर की का अधिकार है. To operate the universe. कि वो इस पृथ्वी को चलाए. As he pleases. जैसा वो चाहता है. It is God's right. वो उसका अधिकार है. He can do as he wants. वो जैसा चाहता है वैसा कर सकता है. And we cannot question him. और हम उससे सवाल प्रश्न नहीं कर सकते. Why you did this? How you did this? कि आपने ये क्यों किया और कैसे किया? Okay, now just pay attention. आप ध्यान दीजिए. Okay, I don't want too much moving around. Just be in one place and that's it now. Okay? I don't want too much moving around now. मैं नहीं चाहता कि लोग इधर उधर चले. आप ध्यान दें. And we said. और हमने कहा. In the world. इस दुनिया में. There are many ways people do business. बहुत से तरीके हैं लोग बिजनेस करते हैं. There are many formulas. बहुत से फॉर्मूला है. And if a person is not successful, और अगर कोई सफल नहीं होता है, we say, oh, you didn't follow the formula. तो हम कहते हैं कि तुमने फॉर्मूला का पालन नहीं किया. But in Christianity, लेकिन मसीहत में, there is no formula. कोई भी फॉर्मूला नहीं है. There is no particular way. और कोई भी तरीका नहीं है. That God works. कि परमेश्वर काम करता है उस तरीके से. वो वही करता है जैसा वो चाहता है. That's why we don't teach formulas. इसलिए हम फॉर्मूला नहीं सिखाते. We teach Christ. हम मसीह सिखाते. Because Christ changes lives. मसीह जीवन को बदल देता है. I understand who God is. अगर मैं समझ लूं कि परमेश्वर कौन है. And I understand who he is and what he does. और मैं ये समझ लूं कि वो कौन है और वो क्या करता है. Then I can have a fair option. I can have a fair idea of how he will do things. तो मैं समझ पाऊंगा कि वो कैसे काम करता है. And I can understand what God's plan is. और मैं समझ पाऊंगा कि परमेश्वर की योजना क्या है. We have the last week's slide. पिछले सप्ते का second last slide. Remember the second last slide, the English slide. Remember that. पिछले सप्ते का slide. Like there are times in our life we do not understand how God is working.
कुछ समय हमारे जीवन में ऐसा होता है कि हम नहीं समझ पाते हैं कि परमेश्वर कैसे काम कर रहा है। But it's important for us to understand. लेकिन ये बहुत जरूरी है हमारे लिए समझना। That he is working. कि वो काम कर रहा है। He is doing as he pleases. वो वही कर रहा है जैसा वो चाहता है। And it's not dependent on how we feel. और ये इसके ऊपर निर्भर नहीं करता है कि हम कैसा महसूस करते हैं। All the time. हर एक समय। God is in control. परमेश्वर नियंत्रण में। It may seem that God is not in control of our life, but He is in control. ये ऐसा लगता है कि परमेश्वर हमारे हमारा जीवन परमेश्वर के नियंत्रण में नहीं है, लेकिन फिर भी परमेश्वर हमारे जीवन को अपने नियंत्रण में रखता है। And we spoke about five areas of life. और हमने पांच पहलू जिंदगी के बारे में बातें की। Evil. पाप, बुराई। Free will. इच्छा। Human responsibility. मनुष्य का उत्तरदायित्व। Evangelism and prayer. प्रचार और प्रार्थना। And we explain why God does those things. और हमने बताया कि परमेश्वर क्यों करता है। If you miss the message, अगर आप ये संदेश को आपने मिस किया हो, last week, पिछले सप्ताह, you can go on the website and listen to it. तो आप वेबसाइट में जाएं और सुनें। But today, लेकिन आज, we are going to cover. हम बातें करेंगे। A very important theme about who God is. एक बहुत ही जरूरी प्रश्न कि परमेश्वर कौन है। It is very vital for a believer's understanding about this aspect of God. ये बहुत ही जरूरी है एक मसीही के लिए कि हम परमेश्वर के इस पहलू को समझ सकें। And in spite of it being so important for every believer. और ये बहुत ही जरूरी है होने के नाते हर एक विश्वासी के लिए। It is very little spoken about it. इसके बारे में बहुत ही कम बातें की गई हैं। We hear many messages on grace and faith. हम बहुत सा संदेश सुनते हैं अनुग्रह के बारे में विश्वास के बारे में। We hear many messages on the love of God and different themes. और हम बहुत सारा संदेश सुनते हैं परमेश्वर के प्रेम के बारे में और भी अलग-अलग चीजों के बारे में। But very little is spoken about the holiness of God. लेकिन परमेश्वर की पवित्रता के बारे में बहुत ही कम बातें की गई हैं। And the holiness of God. परमेश्वर की पवित्रता is the key aspect of who God is. और ये कुंजी है उसका कि उसके बारे में कि परमेश्वर कौन है। If you know who really God is, you need to understand holiness. अगर आप सचमुच में जानना चाहते हैं कि परमेश्वर कौन है, तो उसकी पवित्रता के बारे में जानना बहुत जरूरी है। It is the holiness of God that separates him from everyone else. ये परमेश्वर की पवित्रता है जो उसको सब चीजों से अलग करती है। It's his holiness, it's his purity that sets him apart. वो उसकी पवित्रता है जो उसको सब चीजों से अलग करती है। And it's commanded by Jesus that we should live a holy life. और ये आज्ञा दी गई है प्रभु यीशु के द्वारा कि हम पवित्र जीवन जिएं। Many times when we think of holiness, बहुत बार हम पवित्रता के बारे में अगर सोचते हैं, and we think that we are sinful. और हम ये सोचते हैं कि हम पापी हैं। We in our minds begin to think, I cannot live a holy life. और अपने दिमाग पे हम सोचते हैं कि मैं पवित्र जीवन नहीं जी सकता। But what is Peter saying? लेकिन यहाँ पे पत्रस क्या कह रहा है? Be holy. पवित्र बनो। As it is written. जैसा कि लिखा है। You live a life of holiness. एक पवित्र भरा जीवन जियो। In all your conduct. अपने सारे चाल चलन में। Not in one area. किसी एक पहलू में नहीं। All your conduct. सभी चाल चलन में। And if the Bible says. और अगर बाइबल ये बतलाती है। We have to live a holy life in all our conduct. How much more should we hear about this topic? कि हमको बाइबल ये कहती है कि हमको अपने जीवन के हर पहलू में पवित्रता से जीना है, तो हमको इसके बारे में कितना ज़्यादा सुनना चाहिए? In the Bible, God says, "Holy, holy, holy." बाइबल में परमेश्वर कहता है पवित्र, पवित्र, पवित्र। You see that in Isaiah, you see that in Revelations. आप यशायाह में देखिए और प्रकाशित वाक्य के चौथे अध्याय में। Three times he says, "Holy, holy, holy is the Lord." तीन बार कहा गया पवित्र, पवित्र, पवित्र परमेश्वर। He does not say he is a holy Lord. ये नहीं कहता कि वो परमेश्वर पवित्र है। He does not say holy, holy Lord. वो ये नहीं कहता पवित्र, पवित्र परमेश्वर। It's superlative, holy, holy and holy God. ये बहुत ही उत्तम है पवित्र, पवित्र, पवित्र। Nowhere does it say God is love, love, love. कहीं पर ये नहीं कहता कि परमेश्वर प्रेम है, प्रेम है, प्रेम है। He doesn't say God is merciful, merciful, merciful. और ये भी नहीं कहता परमेश्वर अनुग्रहकारी है, अनुग्रहकारी, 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 अनुग्रहकारी। But it says holy, holy, holy. लेकिन ये कहता है पवित्र, पवित्र, पवित्र। It means who God really is.
इसका मतलब है कि सचमुच में परमेश्वर कौन है? Habakkuk 1:30 he says he is so pure that he cannot even look upon sin. हबाकू के तीसरे अध्याय पहले अध्याय के तीसरे पद में कहता है कि वो इतना पवित्र है कि वो पाप की तरफ देख भी नहीं सकता है. We hear a lot about God, the healer. हम हमेशा सुनते हैं परमेश्वर के बारे में जो चंगा करने वाला है. Miracles. चमत्कार. Obstacle remover. और कठिनाइयों को दूर करने वाला. Blesser. आशीष देने वाला. But we need to understand that he is first holy. लेकिन हमें समझना बहुत जरूरी है कि सबसे पहले वो पवित्र है. He cannot even look upon sin. वो पाप की ओर देख भी नहीं सकता. He is pure. वो बिल्कुल शुद्ध है. He is God. वो परमेश्वर है. I'm glad we sang so many songs about the holiness of God today. मैं बहुत खुश हूँ कि आज हमने परमेश्वर की पवित्रता के बारे में बहुत सारे गाने गाए. बहुत सारे गाने नहीं गाए जाते हैं परमेश्वर की पवित्रता के बारे में, और बाहर की दुनिया में और मसीह सर्कल में भी. और मसीहों के बीच में भी बहुत से ऐसे गाने नहीं है जो परमेश्वर की पवित्रता के बारे में है. लेकिन हम याद रखते हैं और हम सोचते हैं उसकी पवित्रता के बारे में. The biblical word, और बाइबल के अनुसार जो शब्द है in the Hebrew language, इब्रानी में the word holy, जो पवित्र शब्द है it means उसका, Radesh, उसका मतलब है Radesh, Radesh, which means holy, जिसका मतलब है पवित्र. Set apart, अलग किया हुआ. Set apart, अलग किया हुआ. In the Greek it's the word hagios. और यूनानी में है जो शब्द हेगियोस. This is what it means. इसका मतलब ये है. God's holiness means this. परमेश्वर की पवित्रता का मतलब ये है. He is totally and completely set apart from creation and evil. He is away from it. वो पूर्ण रूप से प्रकृति से और पाप से बिल्कुल दूर रखा गया है. He is pure. बिल्कुल पवित्र है. He is absolutely pure in his being. वो बिल्कुल ही बिल्कुल पवित्र है. And he cannot even look upon one wrong thing. और वो बिल्कुल एक भी गलत चीज को नहीं देख In सकता. Exodus chapter 15 verse 11. निर्गमन के 15 के 11 के 15 Who among the gods is like you? कि देवताओं में कौन है तुम्हारे समान? Who is like you? तुम्हारे समान कौन है? You are majestic in holiness. आप बिल्कुल पवित्र हैं, भव्य हैं. In Leviticus 11. लय व्यवस्था 11 में. It says, God says, I am the Lord. वो परमेश्वर कहता है मैं परमेश्वर हूँ. And be you holy. और पवित्र बनो. Because I am. क्योंकि मैं पवित्र हूँ. You know when you go to garment shop. आप किसी कपड़े की दुकान में जाते हैं. If you hear the traders talking. और आप जो लोग हैं उनसे बातें करते सुनते हैं. If they find a material better than the other material. और उनको कोई कपड़ा दूसरे कपड़े से अच्छा लग मिलता है. They say this is the cut above that one. तो वो कहते हैं ये इसके ऊपर कटा हुआ है. It's a higher quality. वो अच्छी क्वालिटी का है. Superior. वो बहुत ही उत्तम है. Which means there is nothing that can compare to this one. उसका मतलब ये है कि कोई भी चीज से इसकी तुलना नहीं हो सकती. That is what God's holiness means. यही है परमेश्वर की पवित्रता के बारे में. He is outstandingly pure. वो बिल्कुल ही पवित्र है. Superior. वो बिल्कुल ही उसकी तुलना नहीं की जा सकती है. बिल्कुल अद्भुत है. You cannot compare. आप किसी चीज से उसकी तुलना नहीं कर सकते. And everything about him is holy. और उनके बारे में सभी बातें पवित्र हैं. I was reading these verses and I just Leviticus 22:2 says he has his name is holy. लय व्यवस्था 22वां कहता है उसका नाम पवित्र है. Exodus 3:5 says where he stands that is holy ground. और निर्गमन 3:5 कहता है जहां वो खड़ा रहता है वो पवित्र स्थान. Psalm 77:13 says every way of his is holy. वचन संहिता 77:13 कहता है उसके सारे रास्ते पवित्र हैं. Psalm 47 says where he sits his throne is holy. भजन संहिता 47 कहता है जहाँ पर वो बैठता है उसका सिंहासन पवित्र है. Second Chronicles 30 where he lives in heaven that is holy. दूसरा इतिहास बताती है जहाँ पे वो रहता है वहाँ वो पवित्र है. And Romans chapter 12 verse 1. रोमियो 12 का 1. He expects you to live a life that is holy. और वो आशा करता है कि आप एक पवित्र जीवन जिए. You. आप. Me. मैं. Be not conformed to this world. इस दुनिया के सदृश मत बनो. But we transform. लेकिन पूर्ण रूप से बदल जाओ. By the renewing of your mind. अपने दिमाग अपने मन को मन का नवीनीकरण या परिवर्तन लाओ.
How? कैसे? By being holy. पवित्र बनने के. In all your ways. अपने हर चाल चलन तरीके में पवित्र बनने. When we think about the attributes of God. जब हम परमेश्वर की विशेषताओं के बारे में सोचते हैं. We know that God is spirit. हम जानते हैं कि परमेश्वर आत्मा है. He is love. वो प्रेम है. He is merciful. वो दयालु है. He is grace. वो महिम अनुग्रहकारी है. He is true. वो सच्चा है. He is just. वो न्यायी है. And so we say, he is also holy. और हम कहते हैं वो पवित्र है. But that's not the way how we think about holiness. लेकिन ऐसा नहीं है हम सोचते हैं कि पवित्र है. About God is holy. परमेश्वर के बारे में सभी कुछ पवित्र है. His love is a holy love. उसका प्यार एक पवित्र प्यार है. His anger is a holy anger. उसका गुस्सा एक पवित्र गुस्सा है. That's why he cannot look upon sin. इसलिए वो पाप की ओर नहीं देख सकता. That's why he cannot look upon sin. इसलिए वो पाप की ओर नहीं देख सकता. That's why when he came, he loved. इसलिए जब वो आया उसने प्यार किया. And he loved us with a pure love. और उसने हमसे प्यार किया एक पवित्र प्यार से. He didn't lead in love us with a mixture love. कोई भी उसके प्यार में कोई भी मिलावट नहीं थी. Our love has lot of mixture in it. हमारे प्यार में मिलावट हो सकती है. You are my friend. आप मेरे दोस्त हैं. I love you if you love me. मैं आपसे प्रेम करूंगा. That's why that agape love is important, because it's that love is a holy love. इसलिए अगापे प्यार बहुत ही जरूरी है, क्योंकि वो प्यार mercy is holy mercy. It's not just simply mercy. उसकी करुणा एक पवित्र करुणा है, वो सिर्फ करुणा नहीं है. And as believers today. और एक विश्वासी होने के नाते we need to know one the holiness of God. और हमें जानना बहुत जरूरी है परमेश्वर की पवित्रता के बारे में. And not stop there. और वहां पे रुकना नहीं है. But we need to understand how that holiness can affect our life. और हमें समझना है कि परमेश्वर की पवित्रता हमारे जीवन को कैसे If I want बदल सकती है. A relationship with God, I need to understand the holiness of God. अगर हमें परमेश्वर के साथ अपना संबंध बनाना है तो बहुत जानना बहुत जरूरी है पवित्रता के बारे में. So that I don't approach him in an unholy way. कि हम उसके सामने अपवित्रता से सामने नहीं आए. And understand, you know, और समझिए, it's not holiness is not just a word. पवित्रता एक शब्द सिर्फ नहीं है. It is something that needs to be applied in every area of our life. ये वो चीज है जिसे हमारे जीवन के हर एक पहलू में इसका उपयोग करना है. 12:1. हमने रोमियो के 12:1 के बारे में बात की. But 2 Corinthians 7:1. दूसरा कुरिन्थियों 7:1 और पहला. Clean yourself from all filthiness. अपने आप को पवित्र करो हर एक बुराई से. Of the flesh. अपने शरीर के हर बुराई से अपने आप को शुद्ध करो. Clean yourself. शुद्ध करो. From all filthiness. सभी अशुद्धता से. It is perfect the holiness of God in the fear of God. और परमेश्वर की पवित्रता को बिल्कुल सिद्ध करो और भय के साथ. Many times. बहुत बार. This is the picture of holiness in a man or woman's mind. मनुष्य के एक पुरुष स्त्री के दिमाग में पवित्रता की ये तस्वीर है. Some people think. कुछ लोग सोचते हैं. That holiness means when the Holy Spirit comes and lives inside of me. पवित्रता है जब पवित्र आत्मा हमारे अंदर आकर वास करती है. Some other people will think holiness means I don't do anything wrong. और कुछ लोग सोचते हैं पवित्रता का मतलब मैं कुछ गलत काम ना करूं. Some people think. और कुछ लोग सोचते हैं holiness meaning wearing clothes from here to the foot, ankles completely covered, no lipstick, no jewelry, nothing. That is holiness. और कुछ लोग सोचते हैं कि कपड़े से अपने आप को पूरी तरह से ढक ले, कोई श्रृंगार नहीं करे, ये पवित्र. Even if it's 50 degrees temperature outside in the heat, you are supposed to wear like, you know, cover every cell, no makeup, nothing. That is holiness. 50 डिग्री अगर तापमान हो तब भी आप अपने आप को सिर से पांव तक पूरी तरह से ढक लेते हैं. Now we say dress well. हम कहते हैं कि अच्छी तरह से वस्त्र पहनो. We say don't wear so much so revealing clothes that, you know, people also look at you, get tempted. और ऐसे कपड़े मत पहनिए जो जिससे शरीर आपका दिखता है और लोग आपकी ओर आकर्षित होते हैं. We say dress well. हम कहते हैं अच्छी तरह से और हम कहते हैं अच्छी तरह से पहनो. Do those things. आप ऐसा करते हैं. That does not mean. I mean, I wear only simple clothes and, you know, I eat only certain food. I don't eat non-veg. That means I'm holy. इसका ये मतलब नहीं कि मैं साधारण कपड़े पहनूं और कुछ तरह का खाना खाऊं, इसका मतलब कि हम पवित्र हैं। I walk without my shoes wherever I go, that is holiness. मैं बिना चप्पल के चलूं जहां जाता हूं, ये समझ के कि ये पवित्रता है।
I wear bare minimum clothes and you know very simple things and that. I don't own anything any time that is holiness. I'm living a holy life. मैं बिल्कुल साधारण कपड़े पहनता हूँ और कुछ भी अपने पास नहीं रखता हूँ. उसका मतलब ये पवित्रता है. Once in a year for a month I go and live in the mountains all by myself. I am holiness. और साल में एक बार मैं पहाड़ पर जाकर बिल्कुल अकेले रहता हूँ और समझता हूँ कि ये पवित्रता है. All wrong. ये सब गलत है. You know what holiness is? आपको पता है पवित्रता क्या है? When I sin. जब हम पाप करते हैं. There is a cry in my heart. तो मेरे दिल से एक आवाज उठती है. I am sorry, Lord. मुझे माफ करिए. मैं पश्चाताप करता हूँ. I shouldn't have done this. मैंने ये नहीं करना चाहिए था. I have gone against your holy standard. मैं आपके पवित्र नियम का उल्लंघन किया है. You know what that means? आपको पता है इसका मतलब क्या है? Jesus gives it in your heart that you can live a holy life. परमेश्वर आपको अपने दिल आपके दिल में देता है कि आप पवित्र जीवन जी सके. It is sin that separates us. ये पाप है जो हमें अलग करता है. And stops us from living a holy life. और हमें पवित्र जीवन जीने से रोकता है. In the Old Testament. पुराने नियम में. To take the name of God, people would be scared. परमेश्वर का नाम लेने से लोग डरते थे. When they were writing the Bible. जब बाइबल लिखी जा रही थी. And when the word Yahweh would come. और जब शब्द यहोवा आता था. In the Bible. बाइबल में. While writing it. जब लिखा जाता था. They would take their pen. तो वो अपना पेन लेते थे. Clean it. उसको साफ करते थे. Clean the pen. पेन को साफ करते थे. Then dip it in fresh ink. और उसको बिल्कुल ताजे स्याही में डुबोते थे. Then write the name of. फिर यहोवा का नाम लिखते थे. They had so much reverence for that word. तो उस शब्द के लिए उनके दिन में कितनी आदर थी. There was a school of the rabbi in the Old Testament. और पुराने नियम में. Some of these men. कुछ लोग. Before even taking or writing the name of God, they would go take a bath and come. यहोवा का नाम लिखने से पहले वो जाकर के नहा कर आते थे. Not because of a tradition. ये परंपरा के अनुसार नहीं. But because the respect that they had for the name or the word God. क्योंकि ये था उनका आदर पर यहोवा के प्रति. Today. आज. Oh God. Oh God. God, what are you doing? परमेश्वर आप क्या कर रहे हैं? Oh shucks. You know what we do today? पता है आज हम क्या करते हैं? We look at sports people. और जो खिलाड़ी हैं उनके तरफ हम देखते हैं. He is the god of this sport. और कहते हैं वो इस खेल का परमेश्वर है. So easy. कितना आसान है ये कहना. The name of God is so easy. परमेश्वर का नाम कितना आसान है. He is the god of football. He is the god of cricket. He is the god of sports. वो फुटबॉल का देवता है. वो दूसरे क्रिकेट का देवता है. और परमेश्वर का नाम इस तरह से उछाला जा रहा है. If the Old Testament writers would hear this, they would fall dead. अगर पुराने नियम के जो लेखक थे अगर वो ये सुनते तो वो गिर कर मर जाते. Because the reverence that they had for God's word. कि परमेश्वर के नाम के प्रति उनके दिल में कितनी आदर थी. Leviticus 16. व्यवस्था 16 में. There is a whole procedure. वहाँ पे एक बिल्कुल नियम बताया गया है. How the high priest would go into the tabernacle. वो पुजारी कैसे मिलाप के तंबू में जाता था. This is how the Israel would be. इज़राइल इस तरह से हुआ करता था. This was the tabernacle. ये tabernacle है. This is the presence of God. वहाँ पे परमेश्वर की उपस्थिति है. In the tabernacle. और tabernacle में. This you would the priest they would come from here. यहाँ से offering would be given here. और वहाँ पर भेंट चढ़ाई जाती थी. वहाँ पर भेंट चढ़ाई जाती. Wash. और धोया जाता था. Then go in. This was the holy place. ये पवित्र स्थान था. In this. और was the most holy place. ये बहुत ही पवित्र स्थान था. This was where the presence of God was. वहाँ पे परमेश्वर की उपस्थिति रहती थी. No one could go into this place. कोई भी उस जगह पर नहीं जा सकता था. Except the high priest. सिर्फ याजक के उच्च याजक के. Once a year. एक साल में एक बार. To atone for people's sins. पर लोगों के पापों का भुगतान करने के लिए. Once. सिर्फ एक बार साल में. In the whole year. एक साल में. And एक बार. Before he goes in. और इसके पहले कि वो अंदर जाए. He had to give an offering. तो उसे अपने लिए बलि चढ़ानी पड़ती थी.
एक बैल के को मारना पड़ता था and offer a, off and, and as an offering और उसे एक भेंट चढ़ाना पड़ता था for his own sins अपने पापों के लिए because if he went in here अगर वो पवित्र स्थान में जाता without confessing his sins अपने पापों का प्रायश्चित किए without giving an offering of his sins अपने पापों के लिए बिना बलि चढ़ाए हुए you know what would happen तो आपको पता है क्या होता he would die वो मर जाता they would tie a rope on the high priest's leg और उच्च याचक के because once he enters here people are standing here outside here जब वो अंदर जाता तो लोग बाहर खड़े और वो अंदर जाता तो एक रस्सी बंधी हुई थी उसके पैर में और रस्सी के अंत में there would be small bells छोटी छोटी घंटियां होती थी so you could hear his voice sound तो आप घंटियों का की आवाज सुन सकते थे if the sound stopped अगर घंटी की आवाज बंद हो जाती थी something's gone wrong तो कुछ गलत हो गया they could drag him out तो उसको रस्सी से खींच के बाहर अगर वो अंदर जाते they would also die तो वो भी मर जाते how God had instituted his holiness तो परमेश्वर ने अपनी पवित्रता को किस तरह से कायम किया unless the blood was shed you couldn't come in जब तक खून नहीं बहाया जाता आप अंदर only नहीं आ सकते by the high priest सिर्फ महायाजक के द्वारा this is how he was महायाजक ऐसा दिखता था आप देखते हैं टैसल नीचे This is how it, he would change these clothes and wear linen clothes and go in. वो इसको बदल करके लिनन के कपड़े पहनता था. You know why? क्यों? Because wearing these clothes, he would sweat with linen clothes, only linen garments. He would not sweat. That is why it was needed. क्योंकि ये सब कपड़े पहन के वो उसको पसीना आता, लेकिन वो पहन के पसीना नहीं आता. This was his offering. He had to take a bullock. तो उसे एक बैल की बलि चढ़ानी पड़ती. And then a ram offering. और एक मेड़ की बलि चढ़ानी पड़ती. This is how they would do it. इस तरह से वो करते थे. Before he goes into the temple. इससे पहले कि वो मंदिर में जाए. Next, wash himself. अपने आप को धोता था. Next, then they would take two goats. तो दो बकरियाँ लेते थे. Two. दो. One. एक. Sacrifice. बलि चढ़ाना. Second. दूसरा. We call the scapegoat. जिसको हम scapegoat कहते हैं. And this was for the sins of the nation. और ये पूरे राज्य के देश के पापों के लिए थी। They would next, they would take no, you go back. So, they would take one goat. एक बकरी को लेते थे। Cut it. उसको काट देते थे। Then he would take the blood. और उसका खून लेते थे। And he would go into the most holy place. और वो बहुत पवित्र स्थान में जाते थे। And he would sprinkle the blood on the mercy seat where God was. और खून को जो अनुग्रह का सिंहासन था अनुग्रह का सिंहासन के ऊपर खून छींटा जाता था सात बार Why seven? सात बार क्यों Perfection. पूर्णता Which meant? उस जिसका मतलब The sins that Israel did. इसराइलियों ने जो पाप किए They are now being paid for. उसका भुगतान कर दिया गया God's wrath against sin is now satisfied. परमेश्वर का प्रकोप पाप के इसमें शांत हुआ This is, he would go in here and on here he would do it. वो अंदर जाता और वहां पे वो करता The incense was burned. यहां पे धूप जलाई जाती And the smoke would go up, it would cover this whole thing. और धुआं ऊपर जाता और सारे धुआं से भर जाता So that even if he saw inside it, he would die. अगर वो अंदर भी देखता तो वो मर जाता So he had to go around, come stand here on the east side and sprinkle the blood this side. तो वो उसे बिल्कुल उसके चारों तरफ जाता और ईस्ट साइड में खड़े होकर खून का छिड़काव करता If his sacrifice was not proper, अगर भेंट अच्छी नहीं होती he would die. तो वो मर जाता Everything was in the details. हर एक चीज बिल्कुल विस्तार से बताई गई थी दूसरा This is what they would do. ऐसा है करते थे Goat kill, offer it to mercy seat, sprinkle the blood. Then he would come, and the second scapegoat that would be there. तो पहले एक बकरी को लेते, उसको मारते, उसका खून का छिड़काव करते हैं उनके सिरासे. Then he would come and put his both hands on the other goat. और दूसरे बकरी के ऊपर अपना दोनों हाथ रखते. Which was saying the blood is shed, the sacrifice is made, and now all their sins are to be paid for. उसका मतलब है कि खून बहाया गया, उसका छिड़काव किया गया, और सबके पाप दूसरे बकरे के ऊपर और दूसरा आदमी उस बकरी को ले जाता Psalm 103
भजन संहिता 103 में, as far as east is from the west, I have removed your transgressions from you. पूरब से पश्चिम जितनी दूर है, मैंने उतने दूर तुम्हारे पाप किए हैं. You know what all this is speaking about? ये सब किसके बारे में बात कर रहे हैं? Jesus Christ. प्रभु यीशु मसीह के बारे में. Jesus Christ. यीशु मसीह के बारे में. That Christ would come. कि प्रभु यीशु मसीह आएगा. He would be both these goats. और he would do both the things. और वो दोनों काम करेगा. He would die on our sake. वो हमारे लिए मारा जाएगा. And he would take away our sins. और वो हमारे पापों को लेकर चला जाएगा. And then he will rise again. और वो फिर से जी उठेगा. And because of that sacrifice. और उस बलि के द्वारा. You and I. आप और हम. Are saved. हम बचाए गए. We are called saved, born again Christians when we put our trust in Jesus. हम बचाए गए मसीही कहलाते हैं जब हम प्रभु यीशु के ऊपर अपना विश्वास डालें. Tell me. बताइए. Why did Jesus have to die? प्रभु यीशु को क्यों मरना था? Holy one for the unholy ones. पवित्र अपवित्र लोगों के लिए. Here's the thing. यहाँ पे ये बात है. In the Old Testament. पुराने नियम में. When that ritual would take place. जब ये काम किया the जाता sins था. The sins of the people were covered. लोगों के पाप. The blood covered the sin. खून लोगों के पाप ढांप लेता था. So God would forgive them. तो परमेश्वर उन्हें माफ कर देता था. So when the high priest came out. जब महायाजक बाहर आता था, he would announce, तो वो कहता, over. खत्म हुआ. What should people do? तो लोग क्या करते? What should people do when they find that their sins are forgiven? लोग क्या करते जब उनको पता चलता उनके पाप क्षमा हुए? Go ahead. What should they do? Rejoice. Read Leviticus 16. लेव व्यवस्था 16 पढ़िए. You know what it says? वहाँ पे क्या कहता है? Go home and mourn. कि घर जाओ और विलाप करो. Why mourn? क्यों विलाप करना है? Because of the price that was paid. इसलिए कि तुम्हारे लिए जो दाम दिया गया. In the New Testament. नए नियम में. Jesus died. प्रभु यीशु मरा. But he rose again. लेकिन वो फिर से जीवित हुआ. He's alive today. वो आज जिंदा है. And he's the savior of humankind. और वो मनुष्य का बचाने वाला है. No one died for anyone. कोई भी किसी के लिए नहीं मरता है. Jesus died. प्रभु यीशु मरा. He shed his blood. उसने अपने खून बहाया. He became the sacrifice. वो बलि का बलि बना हमारे लिए. Why? क्यों? So that a holy God can now commune with us. कि एक पवित्र परमेश्वर हमारे साथ बातें कर सके. Listen. सुनिए. There is so much of unholiness in us that God would not even look upon us. हमारे अंदर इतनी अधर्मता थी कि परमेश्वर हमारी तरफ देख भी नहीं सकता था. But Jesus came. लेकिन प्रभु यीशु आया. And set us free. और उसने हमें बिल्कुल बचाया. और अभी कहता है. Now you live like me. और अभी कहता है कि अब तुम मेरी तरह जियो. Now you live holy lives. आप पवित्र जीवन जिए. You can do it too. आप कर सकते हैं. As a Lord, holiness is very difficult for me. आप कह सकते हैं परमेश्वर पवित्रता बहुत कठिन है. मेरे अंदर इतना पाप है. I have wrong thoughts. मेरे अंदर गलत सोच है. I have wrong motives sometimes. मेरी सोच गलत है. Sometimes I say the wrong things. मैं बहुत बार गलत बातें कहता हूँ. Sometimes I do the wrong things. बहुत बार मैं गलत काम करता हूँ. I don't think I can live a holy life. मैं नहीं समझता हूँ कि मैं पवित्र जीवन जी सकता हूँ. Yes, you can. हाँ, आप जी सकते हैं. Yes, you can. आप जी सकते हैं. How is it possible? ये कैसे संभव है? I tell you at the end. मैं अंत में तुम्हें बताऊंगा. But I want to say something. I want to show you some things from the Bible which I was reading. मैं बाइबल से आपको कुछ दिखाऊंगा जब मैं पढ़ रहा था. And it kind of struck me how important holiness is. और मुझे ऐसा लगा कि पवित्रता कितना जरूरी है. And we have read these portions of scriptures many times. और हमने बाइबल के ये पद बहुत बार पढ़े हैं. And it just shows you how seriously God takes holiness. और दिखाता है कि परमेश्वर पवित्रता को कितनी गंभीरता से लेते हैं. Numbers chapter 20. गिनती के 20वें अध्याय में. 1 to 13. 1 से 13 में. Remember, Israel has now reached Kadesh Barnea. आप याद करिए कि इज़राइल अभी कादेश पर्निया पहुंच गए हैं. In the Bible it says Israel was stiff-necked people. और बाइबल में कहता है कि वो बिल्कुल अकड़ी हुई गर्दन के लोग. Like it's no, we will do what we want to do. We will not change. This is what we want to do. I am not going to change. I will do this only. I like to live like this. This is the way I live. तो वो कहते थे कि मैं बिल्कुल अकड़े हुए थे. कहते मैं इसी तरह जीऊंगा. मैं ऐसा करना चाहता हूँ. मैं बदलूंगा नहीं. You know what Kadesh means? Kadesh का मतलब क्या है? Holy. पवित्र. They come at the holy place. वो एक पवित्र स्थान में आए.
Miriam dies. Miriam is dead by now. हाँ, मिरियम अब मर चुकी होती है. And there is no water. वहाँ पे कोई पानी नहीं. And the people began to complain. Remember that? और लोग शिकायत करने लगे. They are grumbling. वो कुड़कुड़ाने लगे. And this is what they say. और ये कहा जाता है. I was reading this in a fresh way. I was thinking, like, man, how could they say these things? और जब मैं बिल्कुल पढ़ रहा था, तो मुझे लगा कि वो कैसे कह सकते हैं. They saw God's glory. उन्होंने परमेश्वर की महिमा देखी. They saw the Red Sea. उन्होंने लाल समुद्र देखा. They saw the manna coming every day. उन्होंने मन्ना को रोज देखा. And they reached Kadesh and they have no water. और वो कादेश पहुंच गए, वहां पे पानी नहीं था. It's a test of their faith. और वो इसके विश्वास की परीक्षा थी. और वो क्या कहते हैं? Yes. हाँ. We wish we were dead. कि हम सोचते हैं कि हम मर चुके होते तो अच्छा होता. आप कल्पना कर सकते हैं? Then you know, but then they go a little one step further. तो वो एक कदम और आगे जाते हैं. We wish Moses and Aaron were also dead. तो हम कल्पना करते हैं कि मोसेस और आरन भी मर चुके होते. We wish we had never left Egypt. हम कभी इजिप्ट हमने नहीं छोड़ा होता. Progressing. तो बिल्कुल आगे बढ़ रहे हैं धीरे-धीरे. Progressing. धीरे-धीरे आगे बढ़ रहे हैं. And Moses comes to God. और मोसेस परमेश्वर के पास आता है. Moses comes to God. मूसा परमेश्वर के पास आता है. God comes to the tabernacle. और परमेश्वर टैबरनेकल में आते हैं. And we talked about this on Wednesday. और इसके बारे में हमने बुधवार को बातें की. When we go to God in the Bible. और जब हम परमेश्वर के पास बाइबल में जाते हैं. Then God speaks to us. तो परमेश्वर हमसे बातें करता है. Okay. ठीक है. You want God to speak to you? आप चाहते हैं कि परमेश्वर आपसे बातें करें? Open your Bible. अपने बाइबल खोलिए. You have a Bible? आपके पास बाइबल है? This is yes, this is no. बाइबल है? खोलते हो? Suddenly the voice has gone low. You want God to speak to you? आप चाहते हैं कि परमेश्वर आपसे बातें करें? Open His word. तो आप उसके वचन को खोलिए. You go to the word, He will come to you. आप वचन खोलिए, वो आपके पास आएगा. Don't wait for an angel to come and wake you. आप किसी स्वर्गदूत की प्रतीक्षा मत करें कि वो आपको आगे उठाएगा. Oh, he woke Peter in the jail, so he'll wake me also. उसने पत्रस को जेल में उठाया, इसलिए वो आके मुझे भी उठाएगा. Peter had to go to jail to be woken up. So you don't have to. पत्रस को जाना पड़ा था जेल, वहाँ पे उसको उठाया गया. आपके साथ ऐसा ना हो. And God tells Moses. और परमेश्वर ने मूसा से कहा. Take the rod. अपना रॉड लो. And speak to the rock. और चट्टान से बातें करो. And water will come out. पानी निकल आएगा. And make sure everyone is around you when you speak to the rock. और ये निश्चित करो कि सब लोग तुम्हारे आसपास हो जब तुम चट्टान से बातें करो. Moses says, yes, sir. Moses कहता है हाँ. And then he goes. फिर वो चला जाता है. And what does he do? फिर वो क्या करता है? Takes the rod and hits the rock. वो रॉड लेकर चट्टान को मारता है. Now we know in 1 Corinthians 10:4 that the rock was Jesus Christ. पहला कुरिन्थियों 10 के 4 में हम जानते हैं कि जो चट्टान है वो परमेश्वर है. What did God say? परमेश्वर ने क्या कहा? What to do with the rock? और चट्टान के साथ क्या करने को कहा? To speak. बातें करने को कहा. What did Moses do? मूसा ने क्या किया? Hit. मारा. What did God say? परमेश्वर ने क्या कहा? You will not go into the promised land. कि तुम प्रॉमिस लैंड में नहीं जाओगे. Now, अभी. Who here has never got angry? यहाँ पर कौन ऐसा है जिसने कभी गुस्सा नहीं किया हो? Never, you've never got angry. जो कभी भी क्रोधित ना हुआ हो? Never, once in your life, कभी गुस्सा नहीं आया? कभी नहीं. Anyone? कोई ऐसा है? No. नहीं. What's wrong in getting angry? गुस्सा करने में क्या बुराई है? Why did God have to do this? परमेश्वर को ऐसा क्यों करना था? You read verse 12. आप 12वां आयत पढ़े. Because you have not believed me. क्योंकि तुमने मेरे ऊपर विश्वास नहीं किया. And have not treated me as holy in middle of all the people, you will not go in. और मुझे सब लोगों के बीच में पवित्र नहीं स्वीकारा, इसलिए तुम. The problem was not disobedience. तो वहाँ पे अनाज्ञाकारिता. The problem was there was no reverence. वहाँ पर जो प्रॉब्लम था कि परमेश्वर के प्रति कोई आदर नहीं. Instead of applying faith, और विश्वास अप्लाई करने के बदले. You know what Moses was doing? मूसा ने क्या किया? He was applying experience. तो वो अपना जो अनुभव था उसे काम में ला रहा था. Anger. गुस्सा. He was trying to show who he really was.
वो दिखाना चाह रहा था कि वो कौन है. And verse 13 is very important. और 13वां आयत बहुत ही महत्वपूर्ण है. He says, I dealt severely with you in front of all the people, so they would begin to fear me. कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत कठोरता से सब लोगों के सामने बर्ताव किया कि सब लोग मैंने तुम्हें सजा दी कि लोग ये समझ सके कि मैं कितना पवित्र हूँ. And I said, wow, the problem was not disobedience, the problem was he had no reverence for God that minute. तो उस समय प्रॉब्लम ये था कि वहाँ पे अनाज्ञाकारिता नहीं थी, वहाँ पे ये था कि परमेश्वर के प्रति कोई आदर उसने नहीं. He was so angry. वो इतना नाराज हुआ. But for that moment, कि उस क्षण के लिए. He stopped considering God holy. कि उसने परमेश्वर को पवित्रता. What does it tell me? ये क्या बताती है? If God says something. कि अगर परमेश्वर कुछ कहता है. And I do the opposite. और मैं उसका उल्टा करूं. Or I don't do it at all. और या मैं नहीं करूं बिल्कुल. I'm saying to God, I don't have reverence for you. तो मैं परमेश्वर से कह रहा हूं कि आपके प्रति कोई भी आदर नहीं है मेरे दिल में. I don't have reverence for you. आपके लिए कोई भी आदर नहीं है मेरे दिल में. You have said to do something, I will do whatever I want. आपने कुछ करने को कहा लेकिन मैं करूंगा जो मैं चाहता हूं. Instead of his reverence defeating his anger defeated his reverence. तो पवित्रता उसके गुस्सा को पराजित करने के बजाय उसका गुस्सा उसकी पवित्रता को पराजित करे. Second Samuel chapter 6. दूसरे शमूएल के 6वें अध्याय में. Remember, Israel is bringing the ark back. जो आर्क है उसको इजरायली ला रहे थे. And Uzzah touches the ark. और Uzzah उसे छू देता है. And God kills him right there. और परमेश्वर वहां पे उसे मार डालता है. And David is upset. और डेविड बहुत ही परेशान हो जाता है. My party got spoiled. कि मेरी पार्टी बिगड़ गई. We are having such a good time. We were dancing. We are having so much music and fun. The ark is coming back. And why does God have to kill Uzzah? क्योंकि हमारी इतनी पार्टी चल रही थी. मैं बहुत खुश था, नाच रहा था. लेकिन परमेश्वर को क्यों मारना था? The oxen stumbled. आर्क था कि जो बैल था वो लड़खड़ा गया. Ark was going to fall down. तो आर्क है वो गिरने वाला था. So he just helped it so it would not fall down. तो उसने मदद की कि वो गिरे नहीं. What's wrong in that? तो उसमें गलत क्या है? What's wrong in that? उसमें गलत क्या है? Why did God have to touch him? उसे क्यों छूना था? परमेश्वर ने उसे क्यों छुआ? In numbers. गिनती में. God said. परमेश्वर ने कहा. Only Kohathites will lift the ark. सिर्फ जो कोहताई थे वो ही आर्क को छुएंगे. Rings on the side. और आर्क में दोनों तरफ रिंग्स थे. उसके अंदर एक लकड़ी डालनी होती थी और उसको अपने कंधे पर उठाना होता था. Why did they put it on the ark? तो उन्होंने आर्क में क्यों डाला? Why did they put it on the bullock cart? तो उसको बैल के ऊपर क्यों डाला? You know why? पता है क्यों? The Philistines sent the ark that way. कि फिलिस्तीन ने उस आर्क को उसी तरह से भेजा था. The Philistines had captured the ark and they had a lot of problem because the ark was in the wrong place. तो फिलिस्तीन ने उस आर्क को ले लिया था और उनको बहुत ही प्रॉब्लम हुआ और उन्होंने भेज. So they put gold on a bullock cart and they sent it. तो उसे एक बैलगाड़ी के ऊपर रखा और भेज दिया. And Israel, God's people, copied that strategy. और इसराइल जो परमेश्वर के लोग थे उन्होंने जिस तरह से फिलिस्तीनों ने किया था वैसा कॉपी किया. And God said, you are trying to serve me in a worldly way, I'll kill you. और परमेश्वर ने कहा कि तुम सांसारिक तरीके से मेरी सेवकाई करना चाहते हो, मैं तुम्हें मार डालूंगा. They were not supposed to bring it on the bullock. उसको बैलगाड़ी के ऊपर रखना नहीं था. You know what that means? आपको पता है इसका मतलब क्या? God says something. अगर परमेश्वर कुछ कहता है he means it. तो वो His holiness standard doesn't change over a period of time. उसकी पवित्रता का जो मापदंड है वो बदलता नहीं है. The same God who appeared to Moses in the burning bush and said, "Take off your shoes, you stand on holy ground," is the God who resides in us today. He has not changed. तो वही परमेश्वर है जिसने मूसा को कहा जलती हुई झाड़ी के पास कि अपने जूते उतार क्योंकि ये स्थान पवित्र है. और वही परमेश्वर हमारे दिल में आज वास करता है. आज की जो तकनीकी है वो बदलती है. It does not change the holiness of God. तकनीकी है परमेश्वर की पवित्रता को नहीं बदल सकती. We are modern people. We are jet people. Does not change the holiness of God. हम बहुत modern people हैं लेकिन ये परमेश्वर की पवित्रता को नहीं बदल सकती है. Don't live the worldly way. सांसारिक तरीकों से मत की तरह मत जियो. Don't live the worldly way.
इस संसार के तौर तरीकों की तरह मत से मत जियो. We don't take the holiness of God lightly. परमेश्वर की पवित्रता को गंभीरता से लो. In Isaiah 6 as we read. यशाया के छठे अध्याय में जैसा हमने पढ़ा. Isaiah is praying. यशाया प्रार्थना कर रहा है. Because Uzziah had died. क्योंकि उज़ाया मर गया. You know why Uzziah died? क्योंकि पता है क्यों उज़ाया मर गया? If you read Uzziah's life in 2 Chronicles 26. दूसरे इतिहास के 26वें अध्याय में उज़ाया की जिंदगी पढ़ी. This man was 16 years old when he became king. ये 16 साल का था जब वो राजा बना. And he ruled Israel for 52 years. और उसने इज़राइल के ऊपर 52 साल तक राज्य किया. You know why? पता है क्यों? There is one verse in 2 Chronicles that says that why he ruled so long. दूसरे इतिहास में एक वर्ड है वो बताती है उसने इतने दिन तक राज्य किया. 26वें अध्याय. परमेश्वर ने उसकी अद्भुत तरीके से परमेश्वर ने उसकी अद्भुत तरीके से सहायता की. And then it says, और फिर वो कहती है till pride was found in his heart. तब तक जब तक उसके दिल में अहंकार पाया गया. And he goes into the temple. और वो मंदिर में चला जाता है और वहाँ पे धूप जलाता है. Who was supposed to burn incense? धूप जलाना किसका काम था? The priests. सिर्फ याजकों का काम था. The priest told the king. और याजक ने राजा से कहा. They understood the holiness of God. वो परमेश्वर की पवित्रता को समझते थे और बहुत साहसी थे. He said, "Get out of here." और उसने राजा को कहा यहाँ से निकलो. वो राजा से कहता है यहाँ से निकलो. And leprosy stuck him there, right there. और वहीं पर कोढ़ उससे लग गया. They had to take him out until his death. He remained a leper. और उसे बाहर निकाल के ले गया और अपने मरने तक वो कोढ़ी रहा. The ways of God. परमेश्वर के तरीके have not changed. बदले नहीं है. He still is the same holy God. वो अभी भी वही पवित्र परमेश्वर है. In the New Testament. नए नियम में. Ananias and Sapphira. Ananias और सफीरा. Remember? याद है? Barnabas sells everything. Barnabas. To support people. बार्नबास ने सब कुछ गरीब लोगों को बेचा. Ananias and Sapphira also sell a lot of things. और अनानियास और सफीरा ने भी बहुत सी चीजें बेची. But who do they lie to? लेकिन किससे झूठ बोला? To whom? Who did they lie to? किससे झूठ कहा उन्होंने? Mon, church. The Holy Spirit. पवित्र आत्मा से. What did Peter say? Did you not feel scared lying to the Holy Spirit? पत्रस ने क्या कहा कि क्या तुम्हें डर नहीं लगा पवित्र आत्मा से झूठ बोलते हुए? क्या तुम्हें डर नहीं लगा? So openly you're lying in front of the Holy Spirit. कितने तुम कितना झूठ बोल रहे हो पवित्र आत्मा से? कितनी आसानी से पवित्र आत्मा से झूठ बोल रहे हो? So easily. कितनी आसानी से? Saul disobeyed. Saul ने आज्ञा का उल्लंघन किया. Didn't understand the holiness of God. वो परमेश्वर की पवित्रता को नहीं समझ सका. His kingdom was taken away. उसका राज्य उससे छिन गया. Eli's sons died. Eli का पुत्र मर गया. Nadab and Abihu died. Nadab और Abihu मर गए. अभी. I don't want to scare you. मैं आपको डराना नहीं चाहता. Right. ठीक है. What if that was to happen today? अगर ऐसा हो आज होता तो क्या होता? If you lie, अगर आप झूठ बोलते in church, कलीसिया में, dead, मर जाते. If you come unprepared, not listening, not paying attention, अगर dead, अगर आप बिना तैयारी के आते और सुनते नहीं तो मर जाते. You have a habit of missing church. और चर्च अगर आप मिस कर रहे हैं आदत हो. मैं चर्च के बारे क्यों बात कर रहा हूँ? परमेश्वर की उपस्थिति है. परमेश्वर हमारा सिर है और हम उसकी देह हैं. What while worshiping? Worship is going on in church. आराधना करने के समय. And you are. और आप जमाइयां ले रहे हैं. And next minute. और दूसरे मिनट डेड मर जाते हैं. God says give 10%. परमेश्वर कहता है 10.5 दो. And you say nobody knows. और आप कहते हैं किसी को मालूम नहीं पड़ेगा. 5% is enough. 5% ठीक है. डेड मर जाते हैं. What if that was to happen today? क्या होता अगर आज भी ऐसा कुछ होता तो? Very few people in church. तो बहुत ही कम लोग होते कलीसिया में.
After every service, carry some people out. हर एक सभा के बाद कुछ लोगों को बाहर ले जाया जाता है. I was thinking. मैं इसके बारे सोच रहा था. What changed? क्या बदला? In the Old Testament, the Holy Spirit came upon people. Today, He lives inside of us. पुराने नियम में पवित्र आत्मा लोगों के ऊपर आती थी, लेकिन आज पवित्र आत्मा हमारे अंदर वास करती है. You know what that means? इसका मतलब क्या है आपको पता है? I am more responsible than the Old Testament. उत्तरदायित्व हमारे ऊपर बहुत ज्यादा है पुराने नियम के लोगों से. What does the Bible say? बाइबल क्या कहती है? Your body. आपका शरीर. Show the temple picture again. Your body. आपका शरीर. Your body. आपका शरीर. My body. मेरा शरीर. Is what? क्या है? Is the temple. You know what part it's saying of? वो किसके बारे कह रहा है? Holy of Holies. पवित्र सबसे पवित्र स्थान. Your body. And my body is आपका शरीर part. और मेरा शरीर वो ये भाग है. Who lives in here? कौन हमारे अंदर वास करता है? In the Old Testament, where was the presence of God? पुराने नियम में परमेश्वर की उपस्थिति कहाँ थी? In the most holy place. उत्तम से उत्तम स्थान में. Today, where is the Holy Spirit? आज पवित्र आत्मा कहाँ है? In me. हमारे अंदर है. Who is more responsible? कौन सबसे ज्यादा उत्तम है? Who should understand holiness more? कौन ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट? पुराने नियम वाले या नए नियम वाले? न्यू टेस्टामेंट पीपल. नए नियम के लोग. यू आर योर बॉडी इज द टेंपल ऑफ द होली स्पिरिट. आपका शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है. दिस बॉडी इज नॉट योर ओन, द बाइबल सेज. ये शरीर आपका खुद का नहीं है. इट हैज बीन परचेस्ड विद अ प्राइस. इसे एक दाम देकर मोल लिया गया है. एंड दैट प्राइस इज द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट. और वो दाम है परमेश्वर प्रभु का. योर बॉडी कैन डू व्हाट यू वांट टू डू विद योर बॉडी. सॉरी, आप अपने शरीर के साथ जो आप चाहते हैं वो नहीं कर सकते. नॉट योर बॉडी. आपके शरीर. इट्स द टेंपल ऑफ द होली स्पिरिट. ये पवित्र आत्मा का मंदिर. एंड इट हैज बीन परचेस्ड बाय क्राइस्ट. यू डोंट हैव एनी राइट ओवर इट. और प्रभु यीशु मसीह ने अपने लहू द्वारा खरीदा है. आपका कोई अधिकार नहीं आपके शरीर के ऊपर. नाउ गो एंड ड्रिंक. अभी आप जाइए और पीजिए. Now go and lie. अभी आप जाइए और झूठ. Now go and disobey God. अभी आप जाइए और परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन. Now do wrong things. अभी आप जाइए और गलत काम. Now go and watch wrong things. अभी आप जाइए और गलत चीजें देखिए. Now go and fool people. अभी आप जाइए और लोगों को बेवकूफ बनाइए. Do these things. आप ये सब काम करिए. Don't forget who watches you. लेकिन ये मत भूलिए कि कौन आपको देख रहा है. You are playing around with God's body. आप परमेश्वर के शरीर के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं. I don't mean to scare you here. मैं आपको डराना नहीं चाहता. In a way, yes. एक तरीके से हाँ. So that you would realize that this body doesn't belong to you and how sacred God takes His holiness. कि आप ये समझ सके कि ये शरीर किसके पास किसको बिलोंग करता है और आप परमेश्वर की पवित्रता को आसान से यूं ही ना लें. Don't think you can do whatever you want. आप ये मत सोचिए कि आप जो चाहते हैं वो कर सकते हैं. It's not your body. ये आपका शरीर नहीं है. It's a temple of the Holy Spirit. ये पवित्र आत्मा का मंदिर है. But you say. लेकिन आप कहते हैं. The Bible says. कि बाइबल कहती है. Once I'm saved. एक बार मैं बचाया गया हूँ. I'm saved forever. मैं हमेशा के लिए बचाया गया. God is not going to take the Holy Spirit from me. परमेश्वर अपनी पवित्र आत्मा हमसे नहीं लेगा. So what happens? तो क्या होगा? If I sin. अगर मैं पाप करूँ. Sorry God. मैं परमेश्वर से क्षमा मांगूंगा. मैं जाकर जो करना चाहता हूँ फिर करूंगा. आप ये ठीक नहीं है. You're doing the wrong thing. आप गलत काम कर रहे हैं. You don't remember who lives inside of you. आप ये नहीं याद करते हैं कि आपके अंदर कौन वास करता है. The Holy Spirit lives inside of you. पवित्र आत्मा आपके अंदर वास करती है. I hope you're getting this message. मैं आशा करता हूँ कि आपको ये संदेश समझ में आ रहा है. You realize for your walk with God. तो आप इस समझ सकेंगे कि आप कैसा परमेश्वर के साथ चल रहे हैं. In the Old Testament, पुराने नियम में, First Kings chapter 8, when the temple पहला राजा आठवां, जब मंदिर तैयार हुआ, First Kings 8, आप पहला राजा का आठवां अध्याय पढ़िए. The presence of God was so strong they could not even speak in the temple. कि परमेश्वर की उपस्थिति इतनी तेज थी कि वो मंदिर में बात नहीं कर सकते. वहाँ पे आराधना हो रहा था. Sacrifice was going on. बलि चढ़ाई जा रही थी. And that was the place where God met man. और उस जगह में परमेश्वर मनुष्य के साथ मिला. And in Ezekiel 8, Ezekiel के आठवें God shows Ezekiel. परमेश्वर इजिकल को दिखाता है. What Israel was doing. कि इज़राइल क्या कर रहा था.
He shows him. वो उसको दिखाता है. You know what they were doing? आपको पता है वो क्या कर रहे थे? They were worshiping animals. कि वो जानवरों की पूजा कर रहे थे. They were worshiping men. और वो मनुष्य की पूजा कर रहे थे. They had turned away from God and worshiping everything else. वो परमेश्वर से उन्होंने मुंह मोड़ लिया था और हर एक दूसरी वस्तुओं की आराधना कर रहे थे. और वो कहता है कि परमेश्वर की महिमा मंदिर से चली गई. The monument was there. वो एक ऐतिहासिक बिल्डिंग थी वहाँ पे. एक ऐतिहासिक बिल्डिंग की तरह थी वहाँ. No God. लेकिन वहाँ पे परमेश्वर की उपस्थिति नहीं थी. When we live in an unholy way. अगर हम अपवित्रता के साथ अपना जीवन. Holy Spirit is in us. पवित्र आत्मा हमारे अंदर है. But no anointing. लेकिन कोई भी अभिषेक नहीं है. We can't hear him speak. लेकिन हम उन पवित्र आत्मा को सुन नहीं सकते. When we read the Bible, nothing happens. जब हम बाइबल पढ़ते तो कुछ नहीं होता है. When we talk to people, nothing good comes out of our mouth. Nothing to change anyone's life. जब हम बातें करते हैं तो हमारे मुंह से कुछ भी अच्छा नहीं निकलता है कि लोगों के दिल पवित्र हो सके. We are so interested in the world. हम इस दुनिया में इतने और हम कुछ ही आयात को याद करते हैं और उसको बार बार हम बोलते हैं और हम सोचते हैं कि पवित्र आत्मा कुछ नहीं कर रहा है इसलिए हम मैं अपना उद्धार नहीं खो सकता. परमेश्वर समझते हैं कि मैं कमजोर आदमी हूं. यहाँ पे पत्रस क्या कह रहा है? पत्रस क्या कह रहा है? यू कैन लिव अ होली लाइफ. कि आप एक पवित्र जीवन जी सकते हैं. You can live a holy life. आप एक पवित्र जीवन जी सकते हैं. And the Holy Spirit affects every area of your life. और पवित्र आत्मा आपके जीवन के हर पहलू को अफेक्ट करती है. So what are the things that affect my holiness? कौन सी चीजें हैं कि जो पवित्र हमारी पवित्रता को अफेक्ट करती है? How's your temple? आपका मंदिर कैसा है? How's your temple? आपका मंदिर कैसा है? Temple, your body, how's it doing? मंदिर आपका शरीर. Good. अच्छा है? Yes or no? हाँ या नहीं? Yes or no? हाँ या नहीं? You know your temple can be contaminated also. आपको पता है कि आपका मंदिर दूषित हो सकता है? Right. ठीक है? Externally and internally. बाहरी रूप से और अंदरूनी रूप से. Externally. बाहरी रूप से. Too much TV. बहुत ज़्यादा टीवी देखा. Not God TV. God channel नहीं, God TV नहीं. But be careful what you watch on God TV. Okay, लेकिन, not everything is right, but लेकिन सावधान रहे कि God TV में आप क्या देख रहे हैं सभी कुछ सही नहीं है. Too much TV. बहुत ज़्यादा TV. Too much internet. बहुत ज़्यादा internet. Too much of those things. बहुत ज़्यादा इन चीज़ों के ऊपर. They are external influences. ये बाहरी प्रभाव है आपके जीवन के ऊपर. Too much of the phone. बहुत ज़्यादा phone. Too much of being on the phone. बहुत ज्यादा फोन के ऊपर बातें करना. Ungodly books. अधर्म की किताबें. Ungodly magazines. अधर्मी magazines. Ungodly conversations, ungodly friends. अधर्मी दोस्त, अधर्मी बातें. They contaminated. ये आपको दूषित करते हैं. Contaminated. दूषित करते हैं. I wish I had an ink pen. मेरे पास एक इंक पेन होता. Shut your phones. अपने मोबाइल फोन्स को बंद करिए. Now, अभी, if I had this water, अगर मेरे पास ये पानी है, so far it looks clean. अभी तक तो ये बिल्कुल साफ दिख रहा है. If I put ink in it, अगर इसमें मैं स्याही डाल दूँ, which I don't have right now, मेरे पास अभी नहीं. Anything colored liquid? अंदर से soap दे दो. इधर है. Soap cleanses. साबुन है, साफ सफाई करती है. What? Yeah, good. Good idea. Hey, that's mine. Now this is it. This is illustration, okay? ये एक उदाहरण है. Man, it's already dirty with the yellow. What if this is dirt, for example, and it goes in here? ये गंदगी है उदाहरण के लिए और इसके अंदर जाती है. Now can you see clearly? तो आप देख सकते हैं. Now can you see clearly? आप देख सकते हैं. Suddenly the water. Give me another glass of water. This is illustration day. आज ये उदाहरण का समय है. Sir, it was earlier here like this. Now my life is like this. अभी मेरा जीवन इस तरह का हो गया. But at the same time, who is living inside of me?
लेकिन उसी समय मेरे अंदर कौन रह रहा है? Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Can I take a life lightly? क्या मैं इस जीवन को बिल्कुल आसानी से ले लूं? Some things make you dirty on the inside. कुछ चीजें आपको अंदरूनी रूप से दूषित कर देती हैं. Be careful. सावधान रहिए. These are external things. ये बाहरी चीजें हैं. You know what are internal things? अंदर की चीजें क्या है? It says besetting sins. पाप. It's one sin. एक पाप. Which you do again and again. जो आप बार बार करते हैं. We do it. हम करते हैं. God, why did I do the same thing again? फिर हम कहते हैं कि परमेश्वर मैंने ये पाप फिर से किया। I will not do it again, God. मैं फिर से नहीं करूंगा। Next day. दूसरे दिन। Two days later. दो दिन के बाद। Three days later. तीन दिन के बाद। Same sin. फिर वही पाप। I did it again. मैंने फिर किया। Sorry, God. परमेश्वर मुझे माफ करें। What a useless man I am. मैं बिल्कुल ही बेकार आदमी हूँ। Three days later. तीन दिन के बाद। I have controlled myself. मैंने अपने आप को नियंत्रण किया। फिर से हुई। फिर से किया। Besetting sins. ये बार-बार करना पाप। It says it contaminates you. ये आपको दूषित कर देता है। Get rid of it. इससे आप छुटकारा पाइए। Second thing. दूसरी बात। Called blind spots. ये एक अंधा spot. You know what blind spots mean? अंधा spot क्या है? You have a problem in life. आपके जीवन में कोई परेशानी? Everyone says, अरे यार क्या है? मेरे में कोई problem नहीं है, तुम लोग के अंदर problem. Okay? For example. कोई भी कुछ कहता है तो मुझे तुरंत गुस्सा आ जाता है. Continuously. हमेशा निरंतर. Everyone around me knows. मेरे आसपास जो है सभी जानते हैं. If you say something wrong, you're going to get angry. अगर कुछ गलत कहोगे तो वो नाराज हो जाएंगे. When they say that to you, जब वो आपको कहते हैं, I didn't want to say it because you'll get angry. मैं कहना नहीं चाहता था कि आप नाराज हो जाएंगे. You know what you say? तो आप पता है आप what क्या कहते हैं? What nonsense! क्या बेकार की बात. I don't have that problem. You have that problem. मेरे अंदर कोई problem नहीं है. आप Everyone around you knows that. आपके चारों ओर जितने लोग हैं सभी जानते हैं. You say you don't have it. और आप कहते हैं कि कोई problem नहीं है. That's the way with pride. Can someone give that system? तो ये है. पानी दे दो सिस्टम. It's like pride. तो ये है एक घमंड. I have no problem in my life. मेरे जीवन में कोई परेशानी नहीं है. Everyone else has a problem. सब और दूसरे लोग हैं उनके जीवन में परेशानी है. These two things contaminate you. ये दोनों चीजें आपको दूषित कर देती हैं. दोनों चीजें. Turn to Psalm 139 and let's read verse 23 and 24. भजन संहिता 139. Last 5 minutes, we are closing. 39 और 139 पांच मिनट और मैं आपको बताऊंगा कि पवित्रता से कितने लोग जानना चाहते हैं कि आप पवित्र जीवन कैसे जी सके. 50 minutes he's talking about sin, now at least tell us how to live. 50 मिनट से पाप पाप के बारे बता रहे थे लेकिन अभी okay. तो बताइए कैसे. Psalm 139, are you there? भजन संहिता 139. Verse 23, are you there? Now, before you read that verse, इसके पहले कि आप उसे पढ़ें, I want to say this. मैं ये कहना चाहता हूँ. Have the guts to pray this prayer. कि आपके अंदर इतना हिम्मत होनी चाहिए ये प्रार्थना करने की. Have the guts to pray this prayer before God. हिम्मत होनी चाहिए ये प्रार्थना परमेश्वर के सम्मुख करने की. Read 23 and 24 aloud quickly. Come on. Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. See if there is any offense way in me, and lead me in a way. See if there is any wicked way in me. मेरे अंदर कोई दुष्टता है तो उसको खोजो और मुझे उस मार्ग से हटाओ. Have the guts to pray this prayer. हिम्मत होनी चाहिए ये प्रार्थना करने की. Before God. परमेश्वर के सामने. Go to God and say, God. परमेश्वर के सामने जाइए और कहिए. If there is anything in my life. मेरे जीवन में कोई भी ऐसी चीज़ है. That is an obstruction between you and me. जो एक रुकावट बनती है आपके और मेरे. If there is any wicked way in me, God. और कोई भी बुरा बुरा सोच है मेरे में. What is the Hindi word wicked way? अधर्मी रास्ता अधर्मी. बुरी चाल से. बुरी चाल है. बुरी चाल. अगर कोई बुरी चाल है तो क्या करना? अनंत मार्ग के मार्ग में मेरी अगुवाई कर. In the eternal way, guide me.
अनंत मार्ग में मेरी अगुवाई कर. Go to God in the morning and have the guts to pray this prayer. आप परमेश्वर के सामने सुबह जाएं और हिम्मत होनी चाहिए ये प्रार्थना. Love God and not your sin. परमेश्वर से प्रेम करें और अपने पापों से नहीं. Why? क्यों? You know what Paul said to Timothy? पौलुस ने तिमोथी से क्या कहा? You are a vessel of honor. कि आप एक आदर के पात्र हैं. Set apart for God's use. परमेश्वर के काम के लिए आपको बिल्कुल अलग रखा गया है. There go my notes. You are a vessel of honor, set apart for God's use. Don't live like this, live like this. आप एक पात्र हैं आदर के लिए और आपको बिल्कुल अलग रखा गया है परमेश्वर के काम के लिए. Point number one. पहला point. How do I overcome sin and have a holy life? मैं पाप से किस तरह से बाहर निकलूं और पवित्र जीवन जीऊं? Ready? Ready? तैयार हैं आप? Ready? तैयार हैं? You know what's the first way? पहला तरीका क्या है? What's the first resource? पहला source क्या है? Overcome sin. पाप से उभरने का? Holy Spirit. पवित्र आत्मा. God gives you the Holy Spirit for what? परमेश्वर ने आपको पवित्र आत्मा किस लिए? क्योंकि आप विजयी मसीही जीवन जी सके. Galatians chapter 5, 16 to 25 speaks about it. गलातियों 5:16-25 तक बताता है. ये बताता है. Remember Peter? याद करिए पतरस को. Before the Holy Spirit came, denied Christ 3 times. पवित्र आत्मा उसके अंदर आने से पहले उसने 3 बार परमेश्वर को नकारा. Holy Spirit came in what he could not stop him from preaching about Christ. जब पवित्र आत्मा उसके अंदर आया तो वो प्रभु यीशु मसीह के बारे प्रचार करने से रुका नहीं. अब पवित्र आत्मा से भर जाइए. How do I be filled with the Spirit? मैं पवित्र आत्मा से किस तरह से भरूं? You have a Bible? आपके पास बाइबल है? Read it every day. आप हर एक दिन इस पढ़िए. The more of the word, the more open space the Holy Spirit comes gets to come into your life. जितना शब्द आपके अंदर जाएगा उतना ही पवित्र आत्मा आपके अंदर. And that leads to the second resource. और वो दूसरा स्रोत. The word of God. परमेश्वर का वचन. The Bible. Bible. The Bible is given to you. Bible आपको दी गई है. So that you can read it. कि आप उसे पढ़ सके. And live a holy life. और एक पवित्र जीवन जी सके. What does the Bible do? बाइबल क्या करती है? It teaches you how to live. वो सिखाती है कि कैसे जिए, क्या किस पे विश्वास Which करना चाहिए, to walk on. किस रास्ते पे चलना Which चाहिए, path not to walk on. किस रास्ते पे नहीं चलना चाहिए. If you have fallen off the path, to get you back on the path. अगर आप रास्ते से हट गए तो आपको फिर से रास्ते पर आना चाहिए. Living and powerful word. ये जीवित और शक्तिशाली वचन है. Do you want to change your life by reading the word? आप चाहते हैं कि आपका जीवन बदल जाए वचन पढ़ने के द्वारा? You want to know the value of the word? आप इस वचन का मूल्य समझना चाहते हैं? How many of you have read Psalm 119 fully? कितने लोगों ने भजन संहिता 119 पूरी तरह से पढ़ा है? In the last one week. पिछले एक सप्ताह में. I want to challenge you. मैं आपको चुनौती देता हूँ. Apart from your reading. कि अपने पढ़ने के अपने डेली पढ़ने के अलावा रीड Psalm 119 एवरी डे फॉर द नेक्स्ट 6 डेज. भजन संहिता 119 अगले 6 दिनों में बार-बार पढ़िए. एक बार-बार उसको पढ़िए. द वर्ड कैन चेंज योर लाइफ. आप समझ पाएंगे कि वचन किस तरह से आपके जीवन को बदल देता है. मसीहों के साथ क्या प्रॉब्लम है? बाइबल दिखा. वी टेक दिस. हम इसे लेते हैं वेरी लाइटली. बहुत ही आसानी से लेते हैं. मैं इसको अपने बैग में डाल देता हूँ. I take it in my bag. मैं अपने बैग में डाल देता हूँ. I go all over the world with it. मैं दुनिया के हर एक कोने में इसके साथ जाता हूँ. And when the time comes to church, I take it. I have a Bible. और जब चर्च में जाता हूँ, तो इसको निकालता हूँ. मैं दिखाता हूँ कि मेरे पास बाइबल है. Who told you to buy? Yes. NASB. I have this. One. I have this one. I have study Bible. I have this. Study the Bible. No point in having a study Bible. Study the Bible. आपके पास स्टडी बाइबल होना कोई मायने नहीं रखता है. आप पढ़ाई करिए, बाइबल पढ़िए. Can I say something? क्या मैं कुछ कह सकता हूँ? I will offend someone. मैं किसी को नाराज कर सकता हूँ. 50% of the people in this room. 50% लोग जो इस रूम में हैं. Don't read the Bible seriously. अपने बाइबल को बिल्कुल संजीदा से नहीं पढ़ते, गंभीरता से नहीं पढ़ते हैं. 50%. Then you wonder why you make it living a life of holiness. फिर हम सोचते हैं कि हम पवित्रता से भरा जीवन किस तरह से जीवन. You wonder why is it difficult to live a holy life.
फिर हम सोचते हैं कि पवित्रता से भरा जीवन जीना कितना कठिन है. You have a good Bible. आपके पास अच्छी बाइबल है. Excellent. बहुत उत्तम बाइबल है. Open. उसे खोलिए. Read it. पढ़िए. Not for 5 minutes a day. 5 मिनट हर दिन नहीं. Not 10 minutes a day. 10 मिनट भी नहीं. Read it. आप पढ़िए. So that you can get to know God. कि आप परमेश्वर को जान सके. Got it? समझ गए? Don't take it lightly. इसे बिल्कुल आसानी से मत लीजिए. Third resource. तीसरा स्रोत. प्रार्थना. You want to live a life of holiness? अगर आप पवित्रता से भरा जीवन जीना चाहते हैं, pleasing to God, जो परमेश्वर को भाता हो, ask him. तो मांगिए. Ask him. मांगिए परमेश्वर से. Tell him I want to live a holy life for you, God. आप परमेश्वर से मांगिए कि मैं पवित्रता से भरा जीवन जीना चाहता हूँ. I want to live a holy life. I want to live a life without sin. मैं पाप में पाप रहित जीवन जीना चाहता हूँ. याद करिए. Sometime. आप कभी कभी पाप कर सकते हैं. ये होगा. You are not going to be perfect on this earth. आप इस दुनिया में बिल्कुल स्थित नहीं हो सकते. You can still live a victorious Christian life. लेकिन फिर भी आप विजय भरा मसीही जीवन जी सकते हैं. You have the Holy Spirit, you have the Bible, you also have prayer. आपके अंदर पवित्र आत्मा है, आपके पास बाइबल है और प्रार्थना. Pray. प्रार्थना करिए. Ask God. परमेश्वर से मांगिए. How can I ask God for holiness? मैं कैसे मांग सकता हूँ पवित्रता परमेश्वर से? मैं पवित्रता कैसे मांग सकता हूँ परमेश्वर से? He says you should be holy. I am not. So how? If I ask that prayer, he'll give me. Don't you know you have to be holy? Ask God that you want to live a holy life. आप परमेश्वर से मांगिए. By the way, पवित्र जीवन जीना चाहते हैं. By the way, there is no one who does not need prayer. कोई भी ऐसा नहीं है जिसे प्रार्थना की जरूरत नहीं है. Some Christians believe like this. कुछ लोग ये विश्वास करते हैं. He's a good pastor. वो बहुत अच्छा. He doesn't need prayer. उसे प्रार्थना की जरूरत नहीं. He tells me to pray, oh, something must be wrong in his life. अगर वो कहता है मुझे प्रार्थना करने, इसका मतलब उसके जीवन में कुछ गलत है. Something is wrong with you. तो कुछ आपके दिमाग में कुछ no गलत one है. Can live the life without prayer. कोई भी प्रार्थना के बिना जीवन नहीं जी सकता है. When you grow in your Christian life, you realize you need to pray more. जब आप अपने मसीही जीवन में बढ़ते हैं, तो आप रियलाइज करते हैं कि आपको बहुत प्रार्थना करनी है. The more you depend on the Holy Spirit, the more you read the Bible, the more you pray. जितना आप आगे बढ़ते जाते हैं, तो आपको उतनी प्रार्थना की जरूरत होती है, उतना ही वचन पढ़ते हैं और पवित्र आत्मा की जरूरत पड़ती है. Guess what the fourth thing is required to live a holy life. चौथी बात क्या है, आप उसका अनुमान लगाइए. Any guesses? कोई भी अनुमान लगा सकता है. चर्च बॉडी लाइफ. बॉडी लाइफ चर्च. You want to live a holy life? आप पवित्र जीवन जीना चाहते हैं. You need the church. तो आपको चर्च की जरूरत है, कलीसिया की जरूरत है. आप कलीसिया के बिना नहीं जी सकते. You can't do it without the church. आप कलीसिया के बिना नहीं जी सकते. You can't do it. आप नहीं कर सकते. You want to be able to do it. आप बिल्कुल नहीं कर पाएंगे. You need to be in the body of Christ. आपको कलीसिया में रहने की जरूरत है, जो परमेश्वर की देह है. Take church attendance seriously. चर्च में आना बहुत ही गंभीरता से सोचिए. बहुत ही गंभीर रहिए इस बात के प्रति. I'm not saying it to you in a way of that you are not coming. I'm trying to say it from your heart. मैं बिल्कुल इस तरह से नहीं कह रहा हूँ कि आप यहाँ नहीं आते. मैं अपने दिल से ये बात कह रहा हूँ. Hebrews 10:24 and 25 says that when you see the last days, gather even more. इब्रानी का 10:24-25 कहता है कि जब आप अंतिम दिनों को देखो, तो और बहुत ज़्यादा सभा में भाग लो. Remember this. और याद रखें. Some days. कुछ दिन. Some days. किसी दिन. Sometime. किसी समय. You will get victory over sin very quickly. आपको पाप के ऊपर बहुत जल्दी विजय पाएंगे आप. Sometimes. कभी-कभी. You won't get it so quickly. कभी-कभी आपको इतनी जल्दी नहीं मिलेगा. You know what you do? तब आप पता है क्या करना है? Don't give up. आप हारिए मत. Don't give up. हारिए मत. You and I. आप और मैं. Our God. बुलाए गए हैं. To live. रहने के लिए. A holy life. पवित्र जीवन जीने के लिए बुलाए गए हैं. ये शरीर हमारा खुद का नहीं है. It has been purchased with a price. ये एक दाम लेकर खरीदा गया. Every time you open the Bible, remember that. हर एक समय जब आप बाइबल खोलिए, तो याद करिए. Every morning when you wake up, remember that. जब सुबह में आप उठिए, तो याद करिए. Your life is an open book in front of God. आपका जीवन एक खुली किताब है परमेश्वर के सामने. It's an open book. ये खुली किताब है. You can fool people. आप लोगों को बेवकूफ बना सकते हैं. You can't fool God. आप परमेश्वर को बेवकूफ नहीं बना सकते. और याद रखें. Remember how what would happen in the Old Testament if a person walked in unclean? और याद करिए कि पुराने समय में क्या होता था अगर कोई अधर्मी रहता था. आज आप मंदिर हैं. आपका शरीर बिल्कुल पवित्र स्थान है. प्रभु यीशु मसीह आपके अंदर वास करता है. That should be enough for you to motivate you to live a holy life that God lives inside of you. तो ये बात बिल्कुल आपके लिए एक मोटिवेशन होना चाहिए कि पवित्र आत्मा आपके अंदर.
परमेश्वर ने आपको वचन दिया, He's given you the Holy Spirit. आपको पवित्र आत्मा दिया, He's given you the body. आपको शरीर दिया, He's given you prayer. आप प्रार्थना दिया, He's given you fellowship. और आपको एक दूसरे की सहभागिता दी है, teacher who will speak the word of truth. और एक पास्टर टीचर दिया है जो सच्चाई से वचन को बताए. You have those benefits. आपको ये सारी चीजें मिली. Use them. आप इसका उपयोग करें. So that your life would be a holy sacrifice unto the Lord. कि आपका जीवन एक पवित्र बलि हो परमेश्वर के सामने. Because in a few years, कुछ ही साल में, in a few years, कुछ ही सालों में, you will stand before him. आप उसके सामने खड़े रहेंगे. I'm not saying you will die. I'm thinking of rapture. मैं मरने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं रैप्चर की बात कर रही हूँ. I want to go up in the rapture. मैं रैप्चर की बात कर रहा हूँ. God says, what do you want? और कहता है आपको क्या चाहिए? God says, what do you want? I said, God, अगर परमेश्वर कहता क्या चाहिए तो मैं कहूँगा I want to be a part of that plan. मैं उस योजना का एक भाग बनना चाहता हूँ. In a few years we stand before him. कुछ साल के बाद हम उसके सामने खड़े रहेंगे. Then it's over. फिर वो बिल्कुल सब खत्म. Then you can't try to live a holy life. तब उस समय आप पवित्र जीवन जीना नहीं कर सकते हैं. आप नहीं कर सकते. The presence of the Holy One. आप एक पवित्र आत्मा के सामने हैं. Nothing unholy is in his dwelling place. और उसके वहाँ पर कोई भी अधर्म नहीं है. Nothing unholy is there. कोई भी अधर्म वहाँ पे नहीं है. Nothing. कुछ भी नहीं. Now is the time. अभी समय है. If you understand the holiness of God. अगर आप परमेश्वर की पवित्रता को समझना चाहते हैं. Read Leviticus 16. लेव्यवस्था 16 पढ़िए. Read Psalm 99. और भजन संहिता 99 पढ़िए. Read Psalm 119. और भजन संहिता 119 पढ़िए. Have a reverence for God. परमेश्वर के लिए एक दिल में आदर रखिए. I wanted to end in a different way, but I'm going to say this now. अभी मैं ये कहना चाहता हूँ. Let's take 2 minutes. 2 मिनट का समय लें. And quietly, let's pray. और चुपचाप से प्रार्थना करें. And say. और कहें. Lord. परमेश्वर, you have said, आपने कहा है, be you holy for I am holy. पवित्र बनो क्योंकि मैं पवित्र हूँ. I want to live a holy life. मैं पवित्र जीवन जीना चाहता हूँ. Help me. मेरी सहायता करिए. What has happened, जो कुछ हो गया वो हो गया. I don't want to live that life anymore. मैं वो जीवन फिर से नहीं जीना चाहता. I want to live a life given to you. मैं ऐसा जीवन जीना चाहता हूँ जो आपके लिए हो. Take 2 minutes and pray. Each one pray for themselves. लीजिए और प्रार्थना करिए. परमेश्वर से मांगे. कोई चीज में डरना नहीं, घबराना नहीं. मुझे पवित्र जीवन जीना है परमेश्वर, मेरी मदद कर. मुझे ऐसा जीवन जीना कि तेरी आंखों में मेरा जीवन देखकर तू खुश हो प्रभु. प्रे दैट प्रेयर. मेरे जीवन में कोई भी बुरी चीज है तो उसे निकाल दे प्रभु. कोई ऐसा पाप है जिसकी वजह से तेरे और मेरे बीच में संगति नहीं हो पा रही है प्रभु, तो उस पाप को निकाल दे प्रभु. मैं पाप का जीवन नहीं जीना चाहता हूँ. मैं उस पाप में आनंद नहीं मनाना चाहता हूँ जो मेरे शरीर को थोड़ी देर के लिए खुशी देता है. मैं ऐसी कोई बात नहीं करना चाहता हूँ जिससे प्रभु तेरे नाम को खराब हो सके. मेरे मार्गों को प्रभु पवित्र कर, मेरी सोच को पवित्र कर, मेरे विश्वास को पवित्र कर, मेरे कार्यों को पवित्र कर, मेरी बोलचाल को पवित्र कर, मेरी संगति को पवित्र कर. जब मैं तेरे वचन पढ़ूं तो मैं पवित्र समझ कर पढ़ूं. तेरी पवित्र आत्मा से प्रार्थना करूं तो पवित्र समझ कर करूं. जब मैं संगति में बैठा हूं तो मैं पवित्र कानों से सुनूं तेरे पवित्र वचनों को और अपने जीवन को परिवर्तन करूं प्रभु. मैं अपने आप नहीं कर सकता, तेरी पवित्र आत्मा की मुझे जरूरत है. तेरी पवित्र आत्मा की वजह से ही हो सकता है, तेरे वचनों के द्वारा ही हो सकता है, प्रार्थना के द्वारा ही हो सकता है, कलीसिया के द्वारा हो सकता है, सुसमाचार प्रचार करके द्वारा हो सकता है प्रभु. जो भी बुरी चीज मेरे अंदर है उसे निकाल दे. ऐसी कोई बात जो प्रभु भजन से 139:23-24 में लिखी है, अगर मेरे दिल में ऐसा कोई चीज है जो मुझे गलत मार्ग पर ले जा रहा है, ऐसा कोई पाप है जो मुझे तुझसे दूर रख रहा है, उसको हटा दे मेरे जीवन से. इसी वक्त आज के दिन मुझे जीत दे ताकि मैं तेरे कदमों पर चल सकूं, तेरे वचनों को मान सकूं और एक पवित्र जीवन जी सकूं, ऐसा जीवन जो तुझे प्रसन्न कर सकूं. प्रभु यीशु मसीह के नाम से. ओके.